एस्कोरिल एलएस सिरप एक खांसी की दवा है जिसमें लीवोसॉल्ब्यूटामोल सल्फेट के साथ एम्ब्रोक्सिल, इसके अलावा गुआफेंसिन ऐड किया जाता है और ये एक ब्रोंकोडायलेटर होता है, म्यूकोलिटिक सिरप होता है। अगर आपको खांसी के साथ साथ बलगम की समस्या हो रही है, बलगम बहुत ज़्यादा बन रहा है, कफ बाहर निकालने के लिए इस सिरप को प्रेस्क्राइब किया जाता है और एडल्ट लोगों को ये सुबह शाम 10-10 ml पीने की सलाह दी जाती है, जो बंद गले को खोलने के साथ साथ श्वास नलिका में दर्द की समस्या से बचाव करता है और श्वास नलिका को साफ़ करने में मदद करता है, खांसी की समस्या से बचाव करता है। इस जानकारी को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें।